कर, दूसरी भी लेनी है। Guys, ये एकदम पास में है लिटरली। ओह माय गॉड, अरे मैं पहली बार इतना पास से देख रही हूँ भाई। आजा मेरी छत पे, आजा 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 आजा। ए भाई guys, पहली बार मैंने देखा। गाइस एस्थेटिक हमने यहाँ पे एम बना रखा है। एंड डोंट वरी, दिवाली के दिन भी हमारी एसी चल रही है क्योंकि पंखा तो बंद है। ये देखो गाइस एस्थेटिक, सबसे बड़ा एस्थेटिक ये रहा।